में जाली होती है यहाँ पे, तो इसको हमने निकाल दिया। स्पीकर तो इसमें खास नहीं है, कोई बेस वाला स्पीकर नहीं है, आप देख सकते हैं। तो यही चीजें इसमें देखनी थी, और इसको अभी खोल लेते हैं, यहाँ से ओपन कर लेते हैं। इसके जो स्क्रू हैं हमने खोल दिए हैं, अभी देखते हैं ये कैसे खुलेगा। तो ये खुल गया ऊपर का अलग। तो इसमें तो बहुत ही चीप टाइप का ये स्पीकर है, इसमें बजर टाइप का ही, इसको हम स्पीकर तो नहीं कह सकते हैं। आप देख रहे हैं इस तरह का स्पीकर है, और इसके अंदर कोई ऐसा खास चीजें कुछ है नहीं। तो इस हिसाब से ये 500 रुपये का अगर इसका रेट है तो ये महंगा ही है। 500 रुपये में तो अच्छा ब्लूटूथ स्पीकर आ जाता है। बस इसमें माइक ऐड है इसके सर्किट में, और कोई